I'm sorry. It's okay. अरे भाई अबे पाँच। Oh no! हच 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 हच। हच। कोरोना मरीज धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। हमारे हॉस्पिटल से एक पागल भाग गया है। वो कोरोना मरीज है और दूसरों को छिक छिक कर परेशान करना और उस दूसरों को भी कोरोना मरीज बनाना उसका मिशन बन गया है। उससे सतर्क रहे। धन्यवाद।